दोस्तों, हमारे नए ब्लॉग में फिर से स्वागत है। दोस्तों अभी हम आसाम आ चुके हैं और कल जब हम सिलीगुड़ी पार किए थे ना तो बताया था कि सिलीगुड़ी पार कर नहाना वगैरह है। तो कल हमारा गाड़ी नहीं चला था, नहीं चलने का कारण भी था, जहाँ बंगाल में इलेक्शन चल रहा है तो ये रोड भी कल ब्लॉक हो गया था। कुछ बड़े बड़े नेता लोग आए हुए थे तो हमको गाड़ी वाला से पता चला कि रोड अभी ब्लॉक है, जाने नहीं दे रहे गाड़ी वाला को। तो हमको यार चलो अच्छा है, उसी पंखा होटल में रुक गए, वहीं पर नहाना धोना किए, फिर वहीं पर लेट भी गए थे। और क्योंकि हमारा माल नो एंट्री का है तो अभी सुबह सुबह हम लोग वहाँ से चले थे और बॉर्डर वॉर्डर पार करके आसाम आ चुके हैं। तो हमारा गाड़ी रात को 11 बजे से गुवाहाटी घुसने वाला है। तो आराम आराम चलेगा, पहुँचेंगे धीरे शाम तक पहुँच जाएंगे और गाड़ी को कल सुबह हम लोग खाली। अब वहाँ जाने के बाद ये पता चलेगा हमको कि मेरा गाड़ी अंदर ही रह जाएगा या रात में खाली करके बाहर निकालेगा। दोस्तों अभी हम लोग यूपी बिहार ढाबा आ गए हैं। पहले भी कई बार रुके यहाँ पर, यहाँ से नाश्ता वगैरह करके फिर यहाँ से निकलने वाला है, सब लोग पूरा करना है। चलते हैं, नाश्ता करते हैं, बहुत अच्छा नाश्ता बनता है। दोस्तों ये देखिए हमारा नाश्ता आ चुका है। यहाँ का जो परोठा है ना बहुत ही अच्छा लगता है हमको, दही और तड़का के साथ में। जब भी यहाँ आते हैं तो ये नाश्ता जरूर करते हैं। यहाँ इन्हीं का होटल है यूपी बिहार ढाबा, तो जब भी आते हैं इन्हीं के यहाँ रुकते हैं, आकर के रुक करके फिर यहाँ से हम जाते हैं। तो चलो बहुत बढ़िया लगा। तुम्हारा ये परोठा बहुत फेमस है भाई, फेमस है परोठा तुम्हारे इधर। तो खाओ करें, निकलते फिर यहाँ से। अच्छा दे दो। तो दोस्तों पराठा ट्राई करते हैं तड़का के साथ। दही भी बड़ा शानदार, इनका घर का बनाया हुआ दही बता रहे हैं, बहुत अच्छा लगता है परोठा। देखिए साइज भी अच्छा है, ज़्यादा तेल वगैरह नहीं है इसमें, तो सूखा ही टाइप का है। गुवाहाटी से तो ऐसे हम ज़्यादा दूर है नहीं, 250-300 किलोमीटर के आसपास है। तो अभी क्या है कि नो एंट्री का माल हमारा है, इसलिए हम रात को 11 बजे नो एंट्री खुलेगा तभी हम लोग अंदर जा सकते हैं। इसलिए हम लोग थोड़ा धीरे धीरे ही चल रहे हैं। और कल तो हमारा पूरा टाइम ही बर्बाद हो गया, लेकिन एक चीज हम लोग करवाई, गाड़ी को पूरा सजा लिए हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये सब जो आप दिख रहा है, ये झालर वगैरह, ये सब झालर नहीं, क्या बोलते हैं बाबा इसको? झालर ही है। तो चलिए झालर ये सब हम लोग लगवाए हैं। कल थोड़ा टाइम हम लोग को मिल गया था तो सोचे ये लगा लेते हैं, लेकिन ये ऊपर में नहीं लग पाया, ये थोड़ा प्रॉब्लम हो गया। नहीं तो ये सेम चीज हम लोग ऊपर में भी लगाने वाले थे, यहाँ पे पिन नहीं मार पाए तो वो मशीन काम ही नहीं कर रहा था, इसलिए यहाँ पे रहने दिए। बाकी ये पूरा कवर कर दिए। देखिए अब आप लोग कमेंट करके बताइएगा ये कैसा लग रहा है। ये सामने भी दिए हैं, लेकिन इसका लेंथ थोड़ा ज्यादा हो गया है, इसको सोच रहे आधा कट कर देंगे क्योंकि थोड़ा ज्यादा ही लंबा लटक गया है। ये देखिए पूरा चारों तरफ ऐसे घुमा दिए हैं, तो आप जाके थोड़ा अच्छा लग रहा है। ये सब क्या है कि थोड़ा गंदा हो गया है, देखिए ये सब खोल के हटा देंगे या फिर चेंज कर देंगे, गंदा हो गया है। ये कवर कर रहा है, अब थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है। तो कल हमारा वाइपर भी खराब हो गया था, तो वाइपर भी बनवा लिए है। ये पूरा खुला था, तो इसको खोलने के बाद क्या किया, अच्छे से इसमें काम किए, तो ये वाइपर हमारा अब अच्छा काम कर रहा है। वाइपर का कई बार देखे आप लोग वीडियो में, कई बार काम हुआ, सुधर नहीं रहा था, लेकिन इस बार सुधरा है। कारण क्या है कि वाइपर मेरा था 12 वोल्ट का और इसमें 24 वोल्ट में चल रहा था, काफी स्पीड चल रहा था, इसलिए बेल्ट बार बार तोड़ रहा था उसका। ये जो गुंडी निकल जा रहा था यहाँ से बार बार। तो मिस्त्री बोला कि आपका बैटरी जो ये आपका जो मशीन जो है वो 12 वोल्ट का है, ये 24 वोल्ट में चला रहे थे, टूट रहा। तो उसने कल क्या किया, उसमें 12 वोल्ट का कनेक्शन दे दिया। अब बहुत स्लो चल रहा है, आप लोग को दिखा देते हैं। अभी अलग से स्विच पे लगा दिए, अब देखिए ये देखिए इतना आराम से चल रहा है अभी। तो यही पहले बहुत स्पीड चलता था। और सही बात है कि कहाँ मोटर बदली हुआ, क्या हुआ, तो हमको नहीं पता भाई, क्योंकि हम तो गाड़ी सेकंड हैंड लिए थे। उस समय पलटी हुआ कि कहीं गाड़ी काम करा रहे थे, वहाँ पलटी हो गया, ये समझ से बाहर हो गया। अभी असम का मौसम इतना ज्यादा अच्छा किया हुआ है ना, देखिए एकदम भी धूप नहीं है और इधर थोड़ा ठंड लग रहा है। हम लोग को रात में कूलर बंद करना पड़ गया था, इतना ज्यादा ठंड था इधर। मौसम ज्यादा अच्छा है, तो यहाँ पे अभी क्या है कि हम लोग दोपहर में भी गाड़ी चला सकते हैं आराम से, कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। एकदम पूरा हरा भरा आसाम है, काफी ज्यादा सुंदर लगता है, काफी ज्यादा अच्छा लगता है। हम लोग जब भी आसाम आते हैं बहुत ज्यादा मजा आता है। दोस्तों वहाँ पे हम लोग जहाँ पंगा होटल में थे, वहाँ पे यहाँ बिछाने के लिए एक कालीन भी लिए है और उसको अच्छे से कटवा भी दिए, लीवर के पास में इधर भी कटिंग करवा दी है, लेकिन पापा भी उसको बिछाने के लिए मना किए है। अभी नहीं बिछाएंगे उसको, अभी बिछाया था ना ये, अभी धुल के ये भी साफ है। अभी जब गंदा होगा कुछ जहाँ डस्ट वगैरह मिलेगा उसको बिछा कर सोएंगे। तो सोने में कपड़ा वगैरह ज्यादा गंदा हो जाता था। हाँ। देखिए कई जगह पर डस्ट उठता है, क्या होता है, खुला जगह है, चलती गाड़ी में बंद नहीं कर पाएगा, एक बेग आ गया गर्दा, जहाँ गंदा हो जाएगा सोने का रहेगा वो बिछा कर सोएंगे। एक गाड़ी यहाँ दिख रहा है, देखिए जल गया है पूरा, ये टैंकर था पूरा जल गया है।
अभी हम लोग बिजनी पहुंच गए हैं और हमारा सफ़र यहाँ से और मात्र 130 किलोमीटर बचा हुआ है। लेकिन अंदर का माल है तो अंदर का नो एंट्री 11 बजे खुलता है। ऐसे अगर सीधा सीधा जाने का रहता तो वहाँ भी नो एंट्री लगता है और 9 बजे खुल जाता है, क्योंकि हम लोग अंदर का माल लेकर आए हैं। अभी पार्टी से बातचीत हुआ, सारा बात हुआ तो बोला कि नहीं गाड़ी आपका अंदर आ जाएगा, लेकिन दिन में खाली होगा तो फिर रात को ही 11 बजे निकलेगा। तो कल हम लोग दिन भर गुवाहाटी के अंदर ही रहने वाले हैं। और एक समस्या और क्या कि खाली किराया जैसे हम लोग देते हैं चाय पानी 200-300 करके देते हैं, लेकिन यहाँ लगने वाला 6,000 रुपये। पार्टी अभी उनको बोला कि भाई हम पहले ही बोल देते हैं आपको, आपका जो ट्रांसपोर्टर वो आपको दे देता है पैसा इसका। चलिए अच्छा बात है, हम बात भी कर लिए उनसे, तो बोले कि आप कैश वहाँ दे दीजिएगा, आप बिल्डिंग में लिखवा लीजिएगा तो आपको पैसा रिटर्न मिल जाएगा। कल हमारा दिन जो है गुवाहाटी सिटी के अंदर ही रहने वाले हैं और दिन में कहीं बात भी कर लेंगे लोडिंग वोडिंग का। अगर कहीं लोडिंग का बात हो जाता है वो भी अच्छा रहेगा। 11 बजे नो एंट्री खुलेगा, निकलेंगे, लोडिंग वोडिंग जा सकते हैं। टोल तो हम लोग हर जान मारते ही गाड़ी वाला को। अब क्या बताएं, जब रोड मिलता है तो टोल भी मिलता है। जहाँ जहाँ देखे सिंगल रोड था तो टोल नहीं मिल रहा था, अब यहाँ 4 लाइन का मजा ले रहे हैं तो है थोड़ा फर्क पड़ जाता है, थोड़ा डीजल का फर्क पड़ जाता है। ये देखिए अभी, और एक चीज़ और है कि हम लोग को बार बार देखना भी पड़ता है। जब कोई टोल आता है तो याद आता है, हालांकि पैसा डाल के रखते हैं उससे कोई दिक्कत नहीं है। पहले क्या था कि टोल में क्या कि पता नहीं चलता था कि कितना नगद रहता था, लेन देन करने वाला समय भी टूटता था। अब फास्टैग लग गया है तो ये चीज़ अच्छा दिया कि मोबाइल से ही अपना रिचार्ज कर सकते हैं। अब पहले जहाँ तहाँ बैठा हुआ ऐसा बात नहीं है, रिचार्ज करने के लिए कोई करा लेता है, लेकिन जिसको इसको आइडिया है अपने मोबाइल से फट से रिचार्ज कर लिया, 5 मिनट में रिचार्ज करके गेट भी पार हो जाता है। अब देखिए ये रोड जो इतना कबाड़ दे रहा है, किस कारण से कबाड़ता है कि ये फट जाता है। जैसे कहीं धंस जाता है ना, नया रोड जब बनता है तो ज़मीन कहीं बैठता है तो बैठने में क्रैक कर जाता है। तो कंपनी जो है, जो कंपनी बनाया उसका गारंटी चलेगा अभी। जैसे हम लोग कोई सामान लेते हैं उसका गारंटी मिलता है, तो रोड का भी गारंटी रहता है कि इतने साल तक का आपको ही देखना है। तो ज़मीन जब बैठता है तो सीमेंटेड फट जाता है, तो फिर उसको निकाला जाता है, फिर ज़मीन को मजबूत करके फिर से उसमें ढलैया करेगा। दोस्तों अभी करीब शाम के 4 बज चुके हैं और अभी हम लोग थोड़ा ब्रेक लिए हैं। देखिए गाड़ी लगा दी है यहाँ पंप में और चाय पीने के लिए, बस पापा चाय पी रहे हैं यहाँ। चाय पी रहे, दोपहर में खाना तो हुआ नहीं कि नाश्ता बहुत ज़्यादा हो गया था, दोपहर में खाना नहीं हुआ, चाय पी लेते हैं। और ये हमारा सब्सक्राइब भाई ड्राइवर लोग भी है, ये लोग भी गाड़ी चलाते हैं, स्कूटर गाड़ी, एक तरफ से लोड एक तरफ से खाली। बस प्रॉब्लम यही हो गया, अगर रात भर में लोग खाली करके गाड़ी निकाल देते ना तो अच्छा हो जाता, फिर हम लोग बाहर निकल के कहीं जा भी सकते थे, लोडिंग भी कर सकते थे, लोडिंग का बात कर सकते थे। लेकिन अभी कुछ भी नहीं है। अगर हम लोग अंदर जाते हैं रात में तो फिर हमारा कल खाली होगा, यानी दिन भर हम लोग वहीं पे रुकने वाले हैं। चलिए कोई बात नहीं, अभी अंदर ही बैठते हैं। अभी हम लोग जहाँ पे दोस्तों, हमारे लोकेशन से गुवाहाटी अब ज्यादा बचा भी नहीं है, 150 किलोमीटर, 153 किलोमीटर बचा हुआ, ज्यादा है नहीं। और पापा अरुणाचल प्रदेश हम लोग कभी गए नहीं यार, यहाँ से नजदीक भी है, माल नहीं मिलेगा अरुणाचल का? पता करेंगे क्योंकि ऊपर की तरफ पड़ता है ना वो, तो उसके लिए थोड़ा सा माल का दिक्कत होता है। पता करेंगे अगर माल हुआ। ऐसे उधर तरफ माल ज्यादा बाहर से ही जाता है। अब मेघालय का शायद अभी कैंसिल कर रहे हैं ना, मेघालय का बारिश हो रहा है। इधर भी मौसम कैसा है, दिन भर से धूप नहीं निकला है, बूंदा बूंद बारिश भी हुआ, उधर बारिश हो रहा है। बहुत हमारे सब्सक्राइबर भाई थे, ड्राइवर भाई लोग रास्ते में मिलते रहते हैं, बात करते रहते हैं, वो बोले कि नहीं बारिश उधर हो रहा है तो जाम भी लग रहा है, पहाड़ वहां धंस जाता है तो फिर वही ब्लॉक हो जाता है रोड, तो दिक्कत हो जाता है। तो मेघालय का भी लगभग कैंसिल कर रहे हैं और कहीं और कब लोग देखने वाले। अरुणाचल चल रहे हैं, अरुणाचल हम लोग कभी नहीं गए दोस्तों, मेरा बहुत ज्यादा मन है अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड नहीं गए हैं, नॉर्थ ईस्ट में बहुत ज्यादा जगह नहीं गए हैं, लेकिन अरुणाचल चाहते हैं इस बार हो जाए। क्या बोल रहे हैं पापा? ट्रांसपोर्ट से बात करेंगे, कल दिन भर रहेगा टाइम हमारे पास, तो बात करेंगे अगर माल हो जाता है। ऐसे हम लोग गुवाहाटी से क्या जाना चाहिए, वहाँ कोई ऐसे बाहर लोग से ही आता माल, देख लीजिएगा, देखेंगे क्या माल जाता होगा वहाँ पे। हम लोग जब भी ट्राई किए जहाँ जाने का, कभी माल नहीं मिला है, कभी भी नहीं। ऐसा उत्तराखंड तो मिला ही नहीं माल। चलो कोई बात नहीं, धीरे धीरे होगा, लेट होगा लेकिन जल्द हो जाएगा, वो ऐसा बात नहीं है। और हाँ एक चीज और याद आया दोस्तों, ध्रुव भाई का कॉल आया था, वो और भी बता रहे थे, जैसे वो बोल रहे ये जो अपना फ्रिज है ना, मतलब जो हमारे यहाँ पे स्लीपर बनेगा उसके नीचे में हमें ये रखना पड़ेगा, और नहीं तो बोल रहे कि अगर फ्रंट डोर वाला फ्रिज आप लोग लगा लीजिएगा, मतलब इसको चेंज करके फ्रंट डोर वाला अगर फ्रिज लगा लीजिएगा तो वो सामने यहाँ पे जो पापा के साइड में अलमारी बनेगा यहाँ पे वो लग सकता है, वो सीधा खुल जाएगा, ऐसा बता रहे थे पापा। जब हम गए थे ना वहाँ पे कंपनी में, कैराबेल में देखे थे, हाँ वो 50 लीटर वाला था, 50 लीटर वाला, उससे कम वाला बोले है ना, नहीं 50 100 लीटर वाला शायद था, 50 लीटर वाला बोले थे लगा सकते हैं। तो वो वाला प्लानिंग चल रहा है, देखते क्या होता है, जिस हिसाब से होगा तो बोलते वो वाला डोर रहेगा तो उसमें ज्यादा भी सामान हटेगा। हाँ ज्यादा सामान आएगा, लेकिन इतना भी हम लोग के लिए काफी है, पानी ही बोतल ना रखते हैं, काफी है पानी। लेकिन बस दोस्तों यही है इसमें, ये क्या हमारा सीट के नीचे आ जाएगा, तो हम लोग को जब भी उठाना होगा थोड़ा सीट निकालना नहीं पड़ेगा, उसका देख लेंगे एक बार, ध्रुव भाई कुछ ना कुछ तो आइडिया कर ही लेंगे, दिमाग लगा ही लेंगे। बाकी ये फ्रिज ठीक है, अब इसमें इतना खर्चा कर दिए तो दूसरा फिर प्लानिंग चल रहा है, देखते हैं
तो ये भी अगर निकालने का आसान हो जाएगा तो यही रहेगा मेरा। हाँ, कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ गर्मी में काम आता है। अभी तो आज तुमने कहा था फ्रिज का पानी भी नहीं पिए, मौसम इतना ठंडा किया हुआ है। हाँ, आज नहीं, आज बोतल ही नहीं खोले, आज हम लोग पुराना ही पानी पी रहे हैं हम लोग। अभी देखते हैं अभी टेम्परेचर कितना दिखा रहा है। देखिए -1 में अभी सेट करके रखे हैं, ज्यादा एकदम नहीं कर देते, फिर भी बर्फ जम जाता है इसके अंदर। ये देखिए अभी बॉटल रखा हुआ है, साइड में देखिए पूरा बर्फ जमा हुआ है, ये सब दिख रहा है, ये सारा बर्फ जमा हुआ। अगर रात भर छोड़ देते हैं ना तो और बर्फ जम जाता है। अभी तो थोड़ा गंदा हो गया, एक बार लग रहा है क्लीन करना पड़ेगा इसको, पूरा बर्फ ही जम जाता है इसमें। अभी आधा घंटा रेस्ट किए, यहाँ पे अब चलते हैं आगे, जहाँ अच्छा जगह देखेंगे वहाँ रुकेंगे। फिर अगर प्लानिंग होगा तो सुबह सुबह घुसेंगे वहाँ, तो रात में चले जाएंगे वहाँ। कैसा पता कर लेंगे पार्टी से वहाँ कैसा जगह है रुकने लायक, कोई दिक्कत नहीं है तो। दोस्तों अभी करीब रात के 8 बज चुके हैं और हम लोग गुवाहाटी से करीब 70-80 किलोमीटर अभी पीछे है। तो अभी हमारा प्लान बना है कि हम लोग यहीं पे होटल में रुकने वाले हैं, यहाँ खाना वाना खाएंगे, क्योंकि दोपहर में खाना खाए नहीं थे, अभी भूख लग गया थोड़ा और ज़्यादा टाइम है नहीं। यहाँ से हम लोग आराम से भी निकलेंगे तो पहुँच जाएंगे ना पापा। पहले प्लानिंग हो रहा था यहीं पे सोएंगे और यहाँ सुबह चलने वाले हैं, लेकिन फिर सोच रहे कि दूर ज़्यादा है, हमको नींद नहीं आता, फिर उसमें बार बार नींद खुल जाता है कितना बजा करके। इससे अच्छा कि प्लान में बात हुआ है, पूरा रात में गाड़ी लाइएगा, अंदर आपका हो जाएगा गाड़ी, तो चलते होटल पे खाना खा के फिर निकल जाएंगे यहाँ से। रुकना नहीं है ना? तो ठीक है दोस्तों, अभी रुकना नहीं है, हम लोग यहाँ से निकल जाएंगे। खाना वाना खा के भूख लग गया इसलिए थोड़ा जल्दी खा ले रहे हैं। देखिए इसी होटल में हम लोग खाना खाने वाले, होटल भी काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है, राजस्थानी होटल, राजस्थानी श्याम राजस्थानी ढाबा। ऑर्डर तो दोस्तों हमारा आ चुका है। तो पापा तो ऑर्डर किया अपना बेसन कट्टा, पापा बेसन कट्टा बहुत ज़्यादा खाते हैं और हम सेव भाजी। तो राजस्थानी ढाबा है, राजस्थानी ढाबा में नॉनवेज वगैरह नहीं मिलता है, ऐसे आज तो हम लोग खाते भी नहीं है। तो अभी ऑर्डर कर लिए सेव भाजी, यहाँ पे मस्त बनता है राजस्थानी ढाबा में। तो चलिए अभी खाते हैं खाना। अभी रात के 11 बज चुका है और हम लोग होटल से खाना वाना खा के निकल गए थे। तो हालांकि 11-10 तो हो ही गया अभी, क्योंकि जगह तो जाते थे हमेशा थोड़ा फाँका हो जाए। नॉन ट्रे भी खुल गया, गाड़ी सब आना चालू हो गया, इतना गाड़ी आ रहा है उधर से। दोस्तों अभी हम लोग पहुँच चुके हैं ब्रह्मपुत्रा पुल। तो यहीं से नॉन ट्रे का सिस्टम है, पुल का पहले तक करो तो नॉन ट्री नहीं है, वहाँ तक आ सकता है, इसको पार नहीं कर सकते हम लोग दिन में। यही नॉन ट्री का यहीं से बना हुआ सिस्टम। आने वाला गाड़ी का तो खैर उधर से है और जाने वाला का इधर से है। जब कोई नॉन ट्री का माल लोडिंग हो या खाली हो ना, तो हम लोगों को नींद खराब हो जाता है, रात भी बर्बाद हो जाता है। अभी लगभग 12 बजने वाला, जगह तक पहुँचे नहीं है, लेकिन मन है कि नहीं जगह पर जाकर ही हम लोग वहाँ पे रुकेंगे, फिर आराम से सोएंगे। अभी अगर लोडिंग भी मिल जाता है, हम लोगों ना बोल देगा नॉन ट्री के अंदर से लोडिंग है, रात में चल जाइएगा, बड़ा टेंशन हो जाता है। हम लोग चाहते हैं, हम ड्राइवर हो जितने भी है, कि बाहर का माल हो, सिटी से बाहर का, कोई नॉन ट्री का लफड़ा ना हो। दोस्तों अभी आगे गाड़ी गोडाउन में लेकर के, और गार्ड साहब है यहाँ पे, और गाड़ी मेरा अंदर हो गया और काफ़ी सब्सक्राइब भाई लोगों का हेल्प मिला बहुत। कहाँ गया और लैग दीजिए भैया को, और बाहर में बाहर से नहीं आया। अच्छा, मेहनत बहुत करते हैं अंकल, बहुत इन लोगों का सपोर्ट मिला हमको यहाँ तक लाने का। बता दिए गोडाउन कहाँ, क्योंकि 20 शहर में लोगों को दिक्कत हो जाता है, समझ में नहीं आता। असम गुवाहाटी लोखरा के साइड में है ज्योति कुची, वो होंडा एजेंसी में गाड़ी लगा हुआ है, जिसको भी आना है भर दिन रहेगा। अंकल जी से मिलिए, अंकल जी सबको प्यार देता है इतना दिन से वीडियो में। ठीक है गार्ड साहब, सो रहे हैं यहीं पे, ठीक है, ठीक हाँ, क्योंकि हमको टेंशन हो गया कि रोड में कहाँ गाड़ी खड़ा रखेंगे। बहुत मुश्किल है। हाँ बहुत मुश्किल है। दोस्तों गाड़ी तो जगह पर लग गया, अब निश्चित हो गए, अब आराम से जा रहे सोने के लिए। सुबह खैर 9 बजे के बाद ही कोई ना कोई आएगा। तो ठीक है दोस्तों, अब जा रहे सोने के लिए, मिलता है सुबह। गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हमारा दूसरा दिन है। तो अभी सुबह हो चुका है, रात में आए थे यहाँ पे मार्केट, देखे कितना भीड़ भाड़ मार्केट है यहाँ पर, सारा चीज़ यहाँ पर मिल रहा है, सब्जी वगैरह सब चीज़ मिल रहा है यहाँ। यही मार्केट है, यहीं पे मेरा गाड़ी लगा हुआ अंदर में, ये देखिए होंडा का भी है, पूरा मार्केट है यहाँ पे। तो अभी क्या ना कि आज तो दिन भर हम लोग यहीं पर खड़ा रहना पड़ेगा, तो सोच रहे कि यहाँ कुछ न कुछ बना भी लेंगे यहाँ पर, बना करके खाना वाना, फिर रुकेंगे, रात में निकलना यहाँ से। आएगा बाबू लोग, आया नहीं अभी कोई अभी यहाँ पे, तो 10 बजे के बाद ही आएगा। सुबह मार्केट तो खुल गया है। तो ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट ब्लॉग देखने मिलेगा कि यहाँ से हम लोग कहाँ का माल मिल रहा है, कहाँ हम लोग लोडिंग में जाने वाले हैं। इस ब्लॉग यही करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक ले बाय, जय हिंद।